दोस्तों लखनऊ में जो टैबलेट और स्मार्टफ़ोन वितरण हो उसमें स्मार्टफ़ोन ये इस तरह का है और इसमें देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से वेरिएंट है। और सबसे बढ़िया चीज़ है कि इसमें कोई और ऑथेंटिक चीज़ें नहीं दी गई हैं, इसमें ना ही कोई ग्राफिक्स दी गई है योगी गवर्नमेंट की। साथ ही साथ इसमें सबसे बढ़िया चीज़ें है कि एक पर्सनली फ़ोन को डेवलप करने के लिए फ़ोन है। आप देख सकते हो कितना बेहतरीन इसका लुक है। इसमें 3 GB रैम है और 64 GB इसका रोम है। साथ ही साथ इसमें जो कैमरा है इसका 3 कैमरे आपको आगे देखने को मिल जाएंगे। और इसका जो फ्रंट कैमरा वो 5 मेगापिक्सल का है और बैक कैमरा इसका 12 मेगापिक्सल का है। और सबसे बढ़िया चीज़ इसमें बैटरी भी काफ़ी अच्छी है, तो आप लोग के लिए काफ़ी बेहतर है। जब भी वितरण होगा वो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि दूसरे चरण की टैबलेट लिस्ट आ चुकी है। अभी आपको वीडियो कुछ देर में मिल जाएगी, आप उसको देख लीजिए। और ये देख लीजिए आप मोबाइल का ग्राफिक्स, कितना बेहतरीन ग्राफिक्स है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें मतलब कोई चीज़ बाहर की चीज़ें नहीं दी इन्वॉल्व की गई, इसमें सारी चीज़ें नेचुरली जो डेवलप हैं मोबाइल द्वारा वही दिखाई गई हैं। आप यहाँ इसका बैक कैमरा भी दे सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी सेकेंड लिस्ट की जो लिस्ट आई हुई वो